अच्छा जी, एक और चीज़ सामने आई है जी। हमारे भाई हैं, एक कह रहे हैं जी इन सब का अपना प्लान था जो तंबू वगैरह गिराएं और तितर जो चोरी की है। आपको क्या लगता है कि ऐसा हुआ है? अपना कमेंट्स में लाजमी बताएं। मेरे ख्याल में अगर आपके पास इसका कोई एविडेंस है, सबूत है, तो आप जो सीनियर शायकीन हैं आपके एरिया में, उनके सामने ये चीज़ें सामने रखें कि ये जो वजूहत हैं इनकी बिना पर हम कह रहे हैं जी इन्होंने ये खुद की है, खुद चोरी की है। तो कोई चीज़ आपके पास है तो शेयर करें, तो इंशाल्लाह मैं अपनी आईडी पे भी लगाऊंगा। शुक्रिया।